अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त गोलू। तो दोस्तों, आज का व्लॉग्स इस स्पीकर के ऊपर होने वाला है स्पेशल। जैसे आप देख सकते हैं स्पीकर है, तो इसको हम आज रिस्टोरेशन करेंगे। इसको हम पूरा एकदम मतलब रिपेयर करने जाएंगे। तो मैं आपको बताऊंगा ये रिपेयर कैसा होता है। देख सकते हैं आप, स्पीकर है तनवीर भाई की टाटा इस गाड़ी का। हमने एक स्पीकर लगा दिया थी उनकी गाड़ी में, मगर एक स्पीकर बचा था, तो इसको अभी हम रिपेयर करेंगे। इसका पर्दा हमने मतलब जहाँ हम दुकान पे जाएंगे तो मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इसको रिस्टोरेशन कैसे करते हैं, इसको पुराने स्पीकर को नया कैसे बनाते हैं और कितने में बनता है। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखना, आपको वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं।
टेस्टिंग टाइम। देखा